हेलो एवरीवन, मैं हूं अंजू और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कफ़ कोल्ड के लिए एक नेचुरल रेमेडी। मेरे घर में जब भी किसी को कफ़ कोल्ड होता है तो मैं ये बनाती हूं और यूज़ करती हूं और इन द 90% केसेस कफ़ कोल्ड क्योर हो जाता है। अगर आपको हल्का फीवर भी है तो भी ये मेडिसिन काम करेगी और ये बहुत ही ईजी है और बहुत ही जल्दी से बन जाती है। इसके लिए मैंने ये अदरक लिया है करीब 1 इंच और ये तुलसी के पत्ते लिए हैं, 14-15 पत्ते हैं ये, और थोड़ा सा मैं बाद में इसमें शहद मिलाने वाली हूँ। सबसे पहले तो मुझे अदरक और तुलसी को कद्दूकस करना होगा। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो इसे मिक्सर में घुमा सकते हैं, पीस सकते हैं, लेकिन ये इतनी कम क्वांटिटी है कि मिक्सी में बनेंगे नहीं, तो मुझे इसे बिल्कुल बारीक साइड से इसको कद्दूकस करना होगा। मैंने थोड़ी अदरक घिस ली है तो मैं अदरक से पहले ये तुलसी के पत्ते घिस लेती हूँ ताकि जो मोटे मोटे टुकड़े बचेंगे तो मैं उसे अदरक के साथ ही घिस कर फिनिश कर सकूँ। आप देखिए तुलसी के पत्ते जो हैं बहुत ही आसानी से घिस जाते हैं। इनफैक्ट ये जैसे पिस जाता है उस तरह का इसका स्ट्रक्चर हो गया है। और बाकी जो बचा है उसे मैं अदरक के साथ ही रगड़ दूंगी ताकि ये जो है पूरा का पूरा कद्दूकस हो जाए। अब देखिए मैंने पूरा का पूरा घिस लिया है और ये जो है, ये जो अदरक का धागा है ये बच गया है, तो मैं इसे सारे को इसमें इकट्ठा कर लेती हूँ। और अब मुझे इसे निचोड़कर इसका रस निकालना है। इसके लिए आप चाहें तो किसी कपड़े का इस्तेमाल कर सकते हैं, वरना मेरी तरह हाथ से भी कर सकते हैं ये काम, जो कि बहुत ही आसानी से, आप देखिए बहुत ही आसानी से ये हो जाता है। इस तरह से मैं सारा रस जो है निकाल लूँगी। इसका सारा जूस जो है वो निकल चुका है तो मैं इसको अलग रख देती हूँ। इसको भी फेंकने की ज़रूरत नहीं है, आप इसे चाय में डाल सकते हैं। और ये करीब 2 चम्मच जूस इसका निकला है तो मैं इसमें अब शहद मिलाऊंगी और शहद में डालूंगी इसमें 4 चम्मच छोटे। अगर आप इसे छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसमें आप शहद की मात्रा जो है वो बढ़ा सकते हैं, क्योंकि ये काफ़ी तीखा होता है तो बच्चों को इसका टेस्ट जो है अच्छा नहीं लगेगा। मैं इसमें 4 चम्मच शहद डालूंगी। इसमें मैंने शहद डाल दिया है और अब इस शहद को मुझे अच्छी तरह से मिक्स करना है। और आप देखिए अच्छी तरह से मिक्स हो गया और ये मेडिसिन बिल्कुल रेडी है। इसे आप गर्म पानी के साथ आधा आधा चम्मच दिन में 3-4 बार दे सकते हैं। अगर आपने इसमें शहद ज़्यादा मिलाया है तो आप मेडिसिन की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। ये बिल्कुल नेचुरल है और आपको कोई भी एलोपैथिक दवाई लेने की इसके साथ ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको बहुत ज़्यादा कफ कोल्ड है तो आप डॉक्टर के पास जा सकते हैं, लेकिन मैं अपने घर में यही यूज़ करती हूँ और इससे काफ़ी आराम मिलता है। अब अगर आपको मेरा ये तरीका पसंद आया है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको कैसे लगी, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।